मैं समझता था तेरी दस्तक है, मैं समझता था तेरी दस्तक है, हर घड़ी सीने में जो धक धक है। मैं समझता था तेरी दस्तक है, हर घड़ी सीने में जो धक धक है, उसने जाकर बता दिया मुझको, उसने जाकर बता दिया मुझको मेरी आंखों की हद कहां तक है। इसी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए हम अगले शायर को इस मंच पर आमंत्रित करना चाहेंगे उन्हीं के एक शेर के साथ। डराने वाला सुनकर डर रहा है, हथेली पर हमारा सर रहा है, जला देगा अगर रोका गया तो, अभी लावा सफर तय कर रहा है। एक बार जोरदार तालियों के साथ स्वागत करेंगे आयुष चार जी का। आईआईटी बॉम्बे के साहित्यिक प्रकोष्ठ वाणी का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने मुझे आमंत्रित किया। मैंने 15-16 साल पहले आईआईटी में दाखिल होने की कोशिश की थी, वो आज सफल हुई। सिर्फ भारत नहीं, मैं समझता हूँ एशिया में जो भी विज्ञान के छात्र हैं उनके लिए आईआईटी किसी तीर्थ से कम नहीं होते, तो मैं भी वही खुशी महसूस कर रहा हूँ आज यहाँ आकर। मुझे विशेष रूप से हिंदी कविताओं के लिए आमंत्रित किया गया है, लेकिन अगर आपको इंजीनियरिंग या साइंस की भाषा में समझाऊं तो अभी आप स्टेट ऑफ शायरी में थे, अब अगर आपको स्टेट ऑफ कविता में लाना है तो पहले आपको इक्विलिब्रियम में लाना पड़ेगा। तो सिर्फ उसके लिए ये चार मिसरे सुन लीजिएगा कि हुस्न है बस उसी की आंखों में, हुस्न है बस उसी की आंखों में और जलवा सभी की आंखों में, हुस्न है बस उसी की आंखों में और जलवा सभी की आंखों में, जिंदगी तैरना सिखाएगी, जिंदगी तैरना सिखाएगी, डूब जाना किसी की आंखों में, जिंदगी तैरना सिखाएगी, डूब जाना किसी की आंखों में। दरअसल मोहब्बत में आंखों का बड़ा काम है, बात देखने से शुरू होती है और रोने पे खत्म होती है। मैं दोनों ही यात्राओं पे आपको ले चलता हूँ, दो मुख तक सुनाता हूँ जिसमें एक में देखने का काम है, एक में रोने का। तो कुछ गाके सुनाने की कोशिश करता हूँ, गला साथ ना दे तो आप साथ दीजिएगा। कि हर समस्या, अगर रिवर्ब थोड़ा सा बढ़ जाए तो देख लीजिएगा, हर समस्या का हल है तुम्हारे नयन, कि हर समस्या का हल है तुम्हारे नयन, एक निर्बल का बल है तुम्हारे नयन, हम कई जन्म तक लीन जिसमें रहे, हम कई जन्म तक लीन जिसमें रहे, उस तपस्या का फल है तुम्हारे नयन, उस तपस्या का फल है तुम्हारे नयन, हम नहीं भूल पाए तुम्हारे नयन, हम नहीं भूल पाए तुम्हारे नयन, इस तरह जगमगाए तुम्हारे नयन, भावनाएं सभी सतह पर आ गई, भावनाएं सभी सतह पर आ गई,
जब हृदय में समाए तुम्हारे जब हृदय में समाए तुम्हारे नयन। एक गीत की तरफ आपको लेके चलता हूँ और इमेजिन मत करिएगा क्योंकि आप साइंस के लोग हैं, आप बहुत खतरनाक इमेजिन करते हैं। आप सपोज करिएगा, सपोज करिएगा कि पवई लेक के किनारे एक सौंदर्य मूर्त सुंदरी बस बैठी हुई है। सुनिए, इतनी सी कल्पना है, मैं गीत सुनाता हूँ आपको। पांव जल में डाल तुम क्या बैठ ली कुछ पल, पांव जल में डाल तुम क्या बैठ ली कुछ पल, लोग तट पर अर्चना करने लगे हैं, पांव जल में डाल तुम क्या बैठ ली कुछ पल, लोग तट पर अर्चना करने लगे हैं, नभ अरुण के ताप से पिघला नहीं है, दिन अभी तक ठीक से निकला नहीं है, नभ अरुण के ताप से पिघला नहीं है, दिन अभी तक ठीक से निकला नहीं है, किंतु लहराए तुम्हारे केश कुछ ऐसे, लोग संध्या वंदना करने लगे, बैठ ली कुछ पल, लोग तट पर अर्चना करने लगे। और क्या कर रहे हैं? कह रहे हैं रूप का अवतार तुमको, प्रेम पर होता हुआ उपकार तुमको, कह रहे हैं रूप का अवतार तुमको, प्रेम पर होता हुआ उपकार तुमको, तुम भले ही वर न दे पाओ इन्हें लेकिन लोग तो आराधना करने लगे, तुम क्या बैठ ली कुछ पल, लोग तट पर अर्चना करने लगे हैं। अंतिम बंद सुनाता हूँ, इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। याद करती हो किसी बिछड़े हुए को, डूब कर इतना किसी डूबे हुए को, याद करती हो किसी बिछड़े हुए को, डूब कर इतना किसी डूबे हुए को, देखती हो ध्यान से जलधार तुम जैसे, देखती हो ध्यान से जलधार तुम जैसे, लोग क्या क्या कल्पना करने लगे, पांव जल में डाल तुम क्या बैठ ली कुछ पल, लोग तट पर अर्चना करने लगे। चलिए, एक गजल के दो
एक शेर फिर गीत सुना दे। ठीक है, मैं अगर थोड़ा सा माफी कर दें तो मैं दो एक शेर सुना के फिर उनका भी हो जाएगा आपका भी। एक सुनिएगा कि दो तीन शेर सुनाता हूँ कि मैं समझता था तेरी दस्तक है, मैं समझता था तेरी दस्तक है, हर घड़ी सीने में जो धक धक है। मैं समझता था तेरी दस्तक है, मैं समझता था तेरी दस्तक है, हर घड़ी सीने में जो धक धक है, उसने जाकर बता दिया मुझको, उसने जाकर बता दिया मुझको मेरी आंखों की हद कहां तक है, उसने जाकर बता दिया मुझको मेरी आंखों की हद कहां तक है, टूट कर ही तुझे निकालेगा दिल तिजोरी नहीं है गुल्लक है, मेरे कानों के हर मरज की दवा, मेरे कानों के हर मरज की दवा तेरी आवाज का ही अदरक है। एक गीत की तरफ आपको ले चलता हूँ, उम्मीद है जैसे आपने पिछले गीत को मोहब्बत दी इसको भी संभाल लेंगे। कि तुम गंगा सी पावन तो मेरा मन भी श्रद्धालु है, तुम गंगा सी पावन तो मेरा मन भी श्रद्धालु है, तुमको पाकर लगता है सचमुच भगवान कृपालु है, तुम गंगा सी पावन तो मेरा मन भी श्रद्धालु है, तुमको पाकर लगता है सचमुच भगवान कृपालु। अंतरा सुनिएगा। ये सब नहीं बोलना होता। तुम गंगा सी पावन तो मेरा मन भी श्रद्धालु है, तुमको पाकर लगता है सचमुच भगवान कृपालु, नैन तुम्हारे देखेंगे इसलिए जगत निर्माण हुआ, नैन तुम्हारे देखेंगे इसलिए जगत निर्माण हुआ, पर्वत मरुत नदियाँ झीलों झरनों का अनुसंधान हुआ, कोमल कोमल अधर तुम्हारे कोमलता के जनक बने, गंध तुम्हारी लेकर आकर्षक फूलों के घटक बने, निरख निरख तुमको हर रूपवती स्त्री ईर्ष्यालु है, तुमको पाकर लगता है सचमुच भगवान कृपालु है, तुम गंगा सी पावन तो मेरा मन भी श्रद्धालु है, तुमको पाकर लगता है सचमुच भगवान कृपालु है, तुम गीतों को सुन पाओ इसलिए बनी होगी सरगम, या वह कंठ तुम्हारा होगा जिससे सुर ने लिया जन्म, तुम गीतों को सुन पाओ इसलिए बनी होगी सरगम,
या वह कंठ तुम्हारा होगा जिससे सुर ने लिया जन्म, केशों से ही प्राप्त घटाओं की संपत्ति हुई होगी, मुखमंडल की आभा से रवि की उत्पत्ति हुई जितनी निर्मल देह हृदय उतना ही परम दयालु है, तुमको पागल लगता है सचमुच भगवान कृपालु है, तुम गंगा सी पावन को मेरा मन भी श्रद्धालु है, तुमको पागल लगता है सचमुच भगवान कृपालु।